पुरानी से पुरानी खांसी हो और ठीक नहीं हो रही हो तो इसके लिए आयुर्वेद में एक श्लोक के माध्यम से समाधान बताया गया है। मृदिकार्ध शतम त्रिस्त पिप्पलि शर्करा पलम लेह एन धुना गौरवा क्षीर पस्य सक्रीदितम। अर्थात द्रक्षा यानी किशमिश की 50 की संख्या में, पिपली 30 और चीनी 48 ग्राम की मात्रा में मिलाकर रोज 2 से 3 बार 12 से 24 ग्राम की मात्रा में शहद मिलाकर गाय के दूध के साथ लेने से लाभ शुरू हो जाता है। याद रखिए, आयुर्वेद का असर थोड़ा धीरे धीरे होता है, लेकिन यह अस्थायी समाधान देता है।